ऐसा शानदार क्लाइंट के पास आज पहली बार ऐसे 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 लोगों के पास है कि हाँ हमें इतने बीच में नहीं बोलोगे। फिर ये सोचा है कि राष्ट्रपति का चुनाव भी लड़ूंगा मैं। हाँ बिल्कुल लड़ूंगा सर, लड़ूंगा है ही। पक्का लड़ेंगे। चलिए इस बार आप बोले है इनको कुछ पता नहीं है भाई अब अरे सस्ते मुझे रहा नहीं स्लीप डोर अभी मूड नहीं है ज्यादा गाड़ी खराब बीच में नहीं बोलोगे। हाँ तो गौतम बता कौन सी ये गाड़ी उससे i20 से कितनी कंफर्टेबिलिटी के अंदर कौन सी अच्छी है? वो i20 है, वो ज्यादा बेस्ट है। और सेकंड थिंग ये है कि वो नई है इसलिए कंफर्टेबिलिटी उसमें बेटर है। भाई ये भी 1 साल पुरानी है तो गाड़ी। एक सबसे बड़ी बात ये है हुंडई की गाड़ियों में हमेशा कंफर्टेबल आती है हुंडई की गाड़ी। हुंडई की गाड़ी सेफ्टी और कंफर्टेबल दोनों में है। ये बोलेरो तो वो हम नहीं चलाते थे। तो फिर वो क्या है स्कॉर्पियो क्या आती डबल आती अक्सल ये अक्सल आती ये एक्स आती है वो अक्सल है डबल अक्सल। अब देख लो हम डबल एक्सल तो हमें चीज वैसे पसंद नहीं है। ये आदमी पसंद है इसको गोना है इसको छोटा पसंद है इसलिए बोला i20 मतलब i20 और बोलेरो नियो में कितना फर्क है ना। और उसके बाद में ये बोल रहा i20 बेटर है ना हर चीज के अंदर। वो देखो भाई कैसे आ रहा है गाइस आते टाइम पे मैं चलाऊंगा इसको ड्राइव करके बताऊंगा। ये ड्राइव करेगा इसको चलानी आती नहीं है मोटरसाइकिल सही से। अभी तक गाली निकाल रहा है ये। वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। आज हम लोग जा रहे हैं धौद एक खास इंसान से मिलने के लिए। वो थोड़ी प्राइवेट है उसको हम नहीं बताएंगे। इससे पहले आपको दिखाते हैं हमारे साथ कौन कौन है। हमारे साथ में गौतम जडेजा असलीला जी हमारे हेमंत सर अभी ड्राइव कर रहे हैं फिलहाल। और आज नई दूसरी गाड़ी लेके आए हैं ये XUV 300 नहीं कौन सी है ये बोलेरो नियो है। बोलेरो नियो है। इनको गाइस कुछ पता नहीं है भाई अब अरे सस्ते लोग एकदम सस्ते 200 रुपए की पीस। हमें ऐसे शानदार क्लाइंट मिले हैं है ना कि अब गाड़ी उठाने के लिए कि इतनी क्लियरेंस है नहीं। ये वाला ये पत्थर हमें उठाना पड़ेगा और भाई लगा हुआ है देखो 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 ऐसा शानदार क्लाइंट के पास आज पहली बार ऐसे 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 लोगों के पास है कि हाँ हमें इतनी मेहनत करनी पड़ रही है। अब ये भागेंगे भाई भागना मत मजे आज पहली बार ऐसी जर्नी करी है। हेवन से मजा है ना। ये ओपे हमारे ओपे जी सर का एक गांव है देखो भाई। अभी सर के पास तो बहुत देर से पूछेंगे। और यहाँ पे बाजरे बड़ा बड़ा हो गया अपनी साइड में हल्का हमारी साइड में तो मैं मतलब ऐसे मानते हैं कि वहाँ पे डिफेमेशन केस राहुल गांधी बीजेपी के पास इतना भी टाइम नहीं है कि हम जैसे लोगों पे वो डिफेमेशन का केस ठोकेगी कि हमें खेत में होगी फूल से तुलना नहीं कर रहा है। इसका नाम ही बीजेपी होता है। देखो तो फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं और ब्लॉग में हम आपको बाद में फिर से मिलेंगे ओपीजी सर के साथ में। तब तक के लिए एक बार थोड़ा ब्रेक लगा लेते हैं। और यहाँ पे मेरे को कुछ अलग चीज़ दिखी तो मैं थोड़ा ये दिखा देता हूँ। ये देखो बकरियाँ खूब सारी बकरी। मीटिंग के बाद में मिलते हैं। धौद विधानसभा के अंदर भागीर जी खराटे नाम से इनका वैसे क्या नाम है सर आपका? पूरा नाम भागीर सिंह खराटे बडाटर। भागीर सिंह खराटे बडाटर ऐसे शख्स हैं जिन्होंने 48 चुनाव लड़े अब तक। सोच सकते हो अब 48 चुनाव लड़े। सर सबसे पहले तो आप ये बताइए ये इतने सारे चुनाव लड़ने के पीछे क्या रीजन है आपका? कैसे आपने मतलब ये मतलब जीत के वो कुछ कानून पास करके भलाई करना चाहते हैं लेकिन वो मौका मिला नहीं, जनता ने दिया ही नहीं मौका। तो कभी आपको फिर ये सोचा है कि राष्ट्रपति का चुनाव भी लड़ूंगा मैं? हाँ बिल्कुल लड़ूंगा सर, लड़ूंगा है ही। पक्का लड़ेंगे। चलिए इस बार आप कहाँ से लड़ना चाहते हैं? अब मैं इससे अब की बार फतेहपुर या मेन सिटी सीकर से लड़ना चाहता हूँ विधानसभा। कौन सी पार्टी से लड़ना चाहोगे आप? पार्टी तो अभी तक किया नहीं, करूँगा सर। ऐसे बिना पार्टी के? नहीं बिना नवल से तो मेरी वो रिजर्व पार्टी है अखिल भारतीय हिंदू महासभा। अच्छा और हम देखेंगे।
तो अभी ये आपका 49वां चुनाव होगा फिर। ऐसे तो मेरी बच्ची सरपंच का लड़ चुकी है, एक वो मेरी मैडम जिला परिषद का लड़ चुकी है। 48 50 51 हो जाएगा मेरे परिवार का, तो मेरा तो होगा 49, लेकिन 51वां चुनाव हो जाएगा परिवार आपका। का, 51 चुनाव आपने अब तक लड़ लिए हैं। हाँ। और अभी ये जो ये लड़ोगे ये वाला 52वां या 51 51वां होगा ये ना। हाँ, 50 आपने अभी तक लड़ लिए हाँ हैं। जी। तो देख सकते हैं एक इंसान की हिम्मत देखिए आप, मतलब सामान्य बैकग्राउंड से होकर उसके बाद में 48 चुनाव उन्होंने खुद लड़े हैं, 2 चुनाव इनके और जो रिलेटिव उन्होंने लड़े। तो बताए अब मेन चीज का मुद्दा क्या है, किस चीज को लेकर आप ये आपको क्या आपको सीट पाने की लालसा है, क्या चीज है ऐसी क्या जिसको लेके आप चुनाव लड़ना चाहते हैं? जीत के मतलब सामान्य जनता के कानून में परिवर्तन लाना चाह रहे हैं। मतलब जी सर, कि आपको जनता दुख पा रही है। कौन सा कानून अभी ऐसा लग रहा है जिसपे परिवर्तन किया जाना चाहिए कि आपको चुनाव लड़के ही उसको हटाया जा सकता है या सही किया जा सकता है? सर बहुत कानून है ऐसे, वैसे जैसे महिलाओं पर बहुत अत्याचार और कानून तो बना रखे हैं, लेकिन कानून की कोई परिपालना ही नहीं कर रहा। खेती के संबंध में बहुत ऐसे कानून हैं जो DAP यूरिया डाल के किसान लोगों को मार रहे हैं, उसमें भी सुधार होना जरूरी है। जैसे DAP यूरिया डालनी नहीं चाहिए, ये गोबर की खाद से जैविक खेती करनी चाहिए। लेकिन अंधाधुंध लोग पैसे के चक्कर में एक इंसान दूसरे इंसान का पैसे के चक्कर में गला काट रहा है, तो ये थोड़ा ठीक नहीं है। भी आप चुनाव लड़के ये इसको हटाना चाहते हैं, लेकिन सर आप ऐसे डायरेक्ट भी तो विरोध कर सकते हैं ऐसे कि भाई ऐसे इसमें चेंजमेंट हो जाए कुछ। ऐसे पावर हाथ में नहीं आता। अच्छा, तो पावर लेना है, पावर हाथ में लेके फिर कानून आप अपनी राय जरूर रखिएगा। इन्होंने 51 चुनाव अभी लड़ने जा रहे हैं, और इसलिए कि कुछ अमेंडमेंट है उनमें चेंजेस हो, कृषि के जो कानून है उनमें चेंजेस हो, और जो महिला सिक्योरिटी को लेकर कुछ अलग। क्या राय रखते हैं आप ऐसे शख्स के बारे में जिन्होंने 50 चुनाव लड़े हैं और ये इस चीज़ में बदलाव करना चाहते हैं, जनता को थोड़ा और सहूलियत मिले, इसलिए राय जरूर रखिएगा इस पे। और अगर आप इनको जानते हैं तो ज़रूर बताइएगा, ठीक है सर। सॉरी फॉर डिस्टर्बिंग हेमंत सर, लेकिन मुझे रहा नहीं जाता एक ऐसे शानदार इंसान से मिलने जिसको मैंने दिखा भी थे ब्लॉग में। और तोली चुनाव लड़ लिया भाई, और अपनी बेटी को भी लड़ाया, अपनी पत्नी को भी लड़ाया चुनाव। ये टोटल मिला के 51 चुनाव अब तक इसने लड़ लिए, और अभी नेक्स्ट चुनाव लड़ने जा रहा है, और तब तक लड़ेगा जब तक मतलब जिंदा रहेंगे। और जीते या नहीं जीते इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अभी मूड नहीं है ज़्यादा, गाड़ी खराब चलाएंगे फिर। चलो टाटा, आज के ब्लॉग में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत, जय चुनाव कि आप आर कितने लोगों को टिकट देते हो। अभी राष्ट्रपति के लड़ेंगे, फिर लड़ेंगे, उसमें मिलेंगे।